मैं उम्मीद करता हूँ साथियों आप सब लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आज हम जानेंगे टाइप ऑफ कफ के बारे में। पिछली वीडियो में हमने ये बताया था कि कफ क्या होता है और खांसी क्यों आती है। जो लोग नहीं देखे हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा कर के देख सकते हैं, राइट। इस वीडियो में हम जानेंगे कि टाइप ऑफ कफ जो है कितने प्रकार का होता है, कफ कितने प्रकार का होता है। आइए देखते हैं। फर्स्ट प्रोडक्टिव कफ और सेकंड नॉन प्रोडक्टिव कफ। एक बार और देखते हैं। फर्स्ट प्रोडक्टिव कफ और सेकंड नॉन प्रोडक्टिव कफ, राइट।